मुलट्ठी का कहवा बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है। मुलट्ठी का कहवा ना सिर्फ खांसी, नज़ला और ज़ुकाम में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, बल्कि स्किन के लिए बहुत अच्छा है। खून को साफ़ करता है, दिमाग को तेज़ करता है और लीवर को डिटॉक्सिफाई करता है। इसके साथ ये बालों को गिरने से भी रोकता है। आइए आज हम आपके साथ शेयर करते हैं मुलट्ठी का कहवा बनाने की रेसिपी। 1 मग मुलट्ठी का कहवा बनाने के लिए मैंने शामिल किया है 2 मग पानी। इसके साथ ही मुलट्ठी की स्टिक्स को कूट के वो इसमें शामिल कर ली हैं। 1/4 चम्मच इसके अंदर ज़ीरा शामिल किया है, 1/4 चम्मच कलवंजी शामिल की है, 3 इसके अंदर लौंग शामिल किए हैं और इसके साथ ही 1 दालचीनी की स्टिक इसके अंदर शामिल की है। 2 से 3 अदरक के टुकड़े मैंने इसके अंदर शामिल किए हैं और इसके बाद ताज़ा पुदीने की पत्तियाँ इसके अंदर शामिल की हैं। शहद और नींबू का रस ऑप्शनल है, वो आप इसके अंदर अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ऐड कर सकते हैं। मुलट्ठी फैटी लीवर को कम करता है। कलवंजी के अंदर मौत के अलावा हर चीज़ की शिफा है। ज़ीरा डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करता है। दालचीनी और लौंग कोलेस्ट्रॉल सिस्टम को कंट्रोल करते हैं। अदरक पूरी बॉडी को डिटॉक्सिफाई करती है, फैटी लीवर से बचाती है और दिल की शरियानों को खोलती है। खुशबू के लिए 8 से 10 पुदीने के पत्ते शामिल किए हैं। 10 मिनट के लिए मुलट्ठी के कहवे को लो फ्लेम पर पकाना है कि ये पककर आधा रह जाए। मुलट्ठी में नेचुरल स्वीटनेस होती है, लेकिन अगर आप चाहें तो 1 मग के अंदर सिर्फ आधा चम्मच शहद आप शामिल कर सकते हैं। खांसी के लिए और गले की सोजिश के लिए ये वन ऑफ द बेस्ट होम रेमेडी है। आप इसको ज़रूर सर्दियों में इस्तेमाल करें, लेकिन क्योंकि इसके अंदर नेचुरल स्वीटनेस होती है तो शुगर के पेशेंट इसको इस्तेमाल ना करें और बीपी के पेशेंट भी अवॉइड करें। अगर आपको सर्दियों की ये बेस्ट होम रेमेडी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड कमेंट ज़रूर करें और वीडियो को शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड फॉलो ज़रूर करें।